अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज हम को सरप्राइज ये है 4 4 4। मैं कलर से डिवाइड करूंगा कि आपको कितने मिलेंगे और मुझे। तो पहले मैं एक मेरा, एक फातिमा का, दो मेरे, दो फातिमा के, तीन मेरे, तीन फातिमा के, चार मेरे, फातिमा के 0। पहले डिवाइड करते हैं। एक आपका पिंक हार्ट वाला, एक मेरा पिंक हार्ट वाला, एक आपका पिंक हार्ट वाला, एक मेरा पिंक हार्ट वाला, एक आपका पिंक हार्ट वाला, एक मेरा ब्राउन स्टार वाला, एक आपका ब्राउन स्टार वाला, एक मेरा ब्राउन स्टार वाला, एक आपका पहाड़ों वाला रेड, एक मेरा पहाड़ों वाला रेड।
है।